हेलो दोस्तों, मैं सतीश कुमार ठेकेदार और आप देख रहे हैं सिविल कंस्ट्रक्शन नॉलेज। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि मकान जब बनवाते हैं तो मकान में पूरा खर्च कितना आ जाएगा। पूरे खर्च के बारे में बताऊंगा आपको कि आप जब भी मकान बनवाएं तो आपको कितना बजट है, आप पहले से बजट उतना बना लें। बनाने के बाद ही मकान में हाथ लगाए तो उसके हिसाब से मैं आपको पूरे खर्च बताऊंगा मैं कि कितने में रहता है। तो देखिए, मकान तीन तरह से बनता है। एक तो लो बनता है, एक मीडियम बनता है, एक हाई बनता है। तो मैं सबको डिटेल में बता रहा हूँ, मैं सबको डिटेल में बताते हुए चलूंगा और रेट भी बताते चलूंगा। तो देखिए, अगर आप मकान बनवा रहे हैं और मकान बनाने के बाद आपने क्या किया कि कॉलम खड़ा किया, दीवार खड़ा किया, उसको प्लास्टर कर दिया, वायरिंग करवा दिया, उसमें खिड़की दरवाजा लगवा दिए और प्लम्बर काम कर दिए, तो इतना काम आप करते हैं तो करीब आपका खर्च आएगा 900 से 1000 रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से आपका खर्च आएगा। मतलब कि जितना एरिया है आपका, उस एरिया में आप मान लीजिए आपका 1000 एरिया है और आपने 1 एरिया का मकान बनवाया तो वो करीब उसको बुरा कर दीजिए 900 रुपए से 1000 रुपए स्क्वायर फीट के बीच में बुरा कर, जो अमाउंट आता है वो रेट आपका पड़ जाएगा। खर्चा पूरा जितना मतलब मैंने बताया काम उतना ही काम। प्लास्टर कराने के बाद, लकड़ी कराने के बाद, वायरिंग कराने के बाद और प्लम्बर काम करने के बाद ये इतना खर्चा आएगा। उसको आप पेंट, पुट्टी, टाइल्स नहीं लगा सकते इतने खर्चे में। अगर दूसरी आता है एक मीडियम में, मीडियम मतलब कि आपने मकान बनवाया, कॉलम खड़ा किया, दीवार खड़ा किया, प्लास्टर किया और उसके बाद आपने पेंट, पुट्टी, खिड़की, दरवाजा और वायरिंग पूरे आपने पूरा वर्क फिनिशिंग कर दिया, पूरा वर्क फिनिशिंग कर दिया, तो ये करीब रेट आएगा करीब 1200 से 1300 स्क्वायर फीट के बीच में आएगा। मतलब इतना खर्च पड़ जाएगा। जितना अमाउंट, इतना एरिया आता है, इस एरिया में आप 1200 से 1300 रुपए का गुणा कर दीजिए, वो जितना अमाउंट आता है वो आपका टोटल खर्चा आ जाएगा। इसलिए होता है हाई क्वालिटी में। हाई क्वालिटी मतलब कि आपने पूरा मकान फिनिशिंग करवा लिया, मतलब कॉलम खड़ा कर लिया, दीवार खड़ा कर लिया, प्लास्टर भी कर लिया, पुट्टी पेंट भी कर लिया, प्लम्बरिंग काम कर लिया, टाइल्स मार्बल भी लगवा लिया और उसके बाद खिड़की दरवाजा भी लगवा लिया। और उसके बाद रह गया इसमें क्या, इंटीरियर वर्क। इंटीरियर वर्क मतलब मॉड्यूलर, जैसे होता है मॉड्यूलर किचन होता है, तो मॉड्यूलर किचन आप बनवाएं। उसके बाद इंटीरियर वर्क मतलब जो फार्सलिंग होती है, फार्सलिंग करवाएं। उसके बाद फिर आपका लकड़ी में अलमारी होता है, बेड होता है और उसके बाद चेयर होते हैं, सोफा होते हैं। ये सब पूरी फिनिशिंग करने में आपको करीब 1600 से लेकर 2200 से, मतलब 1600 से लेकर 2200 रुपए तक आपका पर स्क्वायर फीट के हिसाब से अमाउंट आ जाएगा। मतलब जितना वर्ग फीट आपका एरिया है उतने में आप 1600 से 2200 के एरिया के बीच में आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। ये इसमें भी होता है, इंटीरियर वर्क में भी कई क्वालिटी होता है। मतलब एक मीडियम क्वालिटी होता है, लो क्वालिटी होता है, एक मीडियम क्वालिटी होता है, एक हाई क्वालिटी होता है। तो इसमें भी थोड़ा सा अमाउंट है। अगर मान लीजिए लो क्वालिटी में आप इंटीरियर वर्क के करवाते हैं घर में पूरी, तो ये करीब तो 1600-1700 स्क्वायर फीट में हो जाएगा। अगर आप मीडियम करवाते हैं तो ये जाएगा करीब 2000 के आसपास में। अगर आप हाई करवाना चाहते हैं, अच्छे करवाते हैं, तो ये 2200 स्क्वायर फीट में पड़ जाएगा। 2200 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपका ये अमाउंट आ जाएगा। तो आज ये मेरा था घर बनाने में कितना खर्चा आएगा। हमारा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करिएगा। सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन से भी क्लिक करिएगा।